अस्सलाम एवरीवन, वेलकम टू आयमा दाया फैमिली व्लॉग इन अनदर व्लॉग एंड आई होप कि आप सब ठीक होंगे एंड अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक हैं। और आज का व्लॉग करते हैं हम स्टार्ट। एंड आज भी हमारी तरफ आया है एहतिशाम। ब्रो कैसे हो? तो गाइस क्या हाल चाल है, ठीक है आप सब? उम्मीद करता हूँ कि ठीक होंगे आप सब। आगे कुछ बोलोगे? विदाउट ऑफ कैमरा बहुत बोलता है। जितनी हम दोनों की लड़ाई होती है ना उसका कोई हिसाब नहीं। इसकी अभी एक दूसरे को बहुत मारा हमने। A few moments later. एंड आज हम बना रहे हैं चिकन वेजी बंस। कल जैसे कि हमने फर्स्ट टाइम ही पिज़्ज़ा ट्राई किया था, वो बहुत टेस्टी बन था। और आज हम बना रहे हैं चिकन वेजी बंस, वो भी हम फर्स्ट टाइम ही ट्राई कर रहे हैं ना आप ही? हाँ जी, हम आपसे आज उसकी भी रेसिपी शेयर करेंगे। A few inches later. तो अब हम जाते हैं और आप ही से पूछते हैं आप ही ने कहाँ तक रेडी कर लिया हमारे वेजी चिकन बंस। में मुँह से बाबा जिंगर आ रहे हैं। अब हम पूछते हैं आप ही से जाके। सो लेट्स गो। आप ही ने मटेरियल तो रेडी कर लिया था एंड हमने आज डो फर्स्ट टाइम हमने रेडी की है। और ये देखिए डो कितनी अच्छी बनी है। कल तो हमने रेडीमेड ले ली थी बट आज हमने खुद रेडी की है। ये देखिए एंड मसाला भी बहुत टेस्टी बना है जैसे होना चाहिए। चलें जी गाइस, यहाँ पे मैंने मटेरियल सारा बना लिया था और आज मैंने डो भी फर्स्ट टाइम खुद बनाई है। पहले तो कल हमने बाहर से मंगवा ली थी लेकिन आज मैंने खुद ट्राई की है। अच्छी लग रही है कि सही बनी है। जब सारा बन जाएगा फिर देखेंगे। One eternity later. चलें जी गाइस, इसमें मैंने सारा मसाला डाल के, तो मैंने कल की तरह जैसे मैंने पिज़्ज़ा बनाया था ना वैसे ही मैंने इसको करके ना प्लेट में रख के एक में वैसे ही सारा रख दिया अंदर। अब देखते हैं इसको भी कल के टाइम पे रखते हैं और कैसा बनता है फिर आपसे मिलते हैं। 2 hours later. चलें जी गाइस, यहाँ पे मैंने मम्मा की हेल्प ली थी। मम्मा को भी कहा मेरे साथ थोड़े से बनवा दें। मम्मा ने भी कुछ बनाए हैं और ये देखें ये हमारे रेडी हो रहे हैं। जैसे ही होते हैं फिर मैं आपको दिखाती हूँ। लुक एट दिस एवरीवन, कितने यमी लग रहे हैं। इसमें ना हम एक चीज़ लगाना भूल गए थे, हमने इसके ऊपर एग नहीं लगाया था। बाद में हम जब देखा ना तो हमने इसके ऊपर फिर एग लगाया। ये देखिए अभी अब कट कर रही हैं। लुक एट दिस, इट्स सो यमी। ओह कितनी सॉफ्ट बनी है। ये देखिए आज हमने फर्स्ट टाइम ट्राई किया और कितनी सॉफ्ट लग रही है। लुक एट दिस। A few inches later. तो जी यहाँ पर हमारी आनी भी आ गई थी। एहतिशाम की मामा, एहतिशाम पहले आ गया था, उसकी मामा बाद में आ गई। वो देखो मेरी तरफ देख रहा है। आनी आप खाकर बताएं कि कैसे बने हैं, आप ही ने कैसे बनाए हैं। आप भी ट्राई करने पे लगी हुई है हर एक चीज़। आप ही ने बनाए, अच्छे बने होंगे। ओह माय गॉड, अच्छे बने होंगे। कैसे आप मुझे खाकर बताएं इसकी ब्रेड कितनी सॉफ्ट है। आज डो भी मैंने खुद घर में बनाई है, बहुत अच्छी बनी है। अच्छी बनी है ना। देखें गाइस, मैंने फर्स्ट टाइम बनाई है। इतनी सॉफ्ट है, ब्रेड भी इतनी सॉफ्ट है और अंदर वाला मटेरियल भी बहुत मज़े का है। आप भी ट्राई करना, बहुत मज़े के बने हैं। ब्रेड मैंने फ़र्स्ट टाइम डो खुद बनाई है। तकरीबन जितनी भी चीज़ें बना रही हूँ ना मैं खुद फर्स्ट टाइम ही बना रही हूँ, पहले मैंने नहीं बनाई थी। कहते भी हम ही हैं कि आप ही हमें बना कर दें, वरना ये सारा दिन कहते हैं कि नहीं मैंने नहीं करना, मैंने ये नहीं करना, मैंने वो नहीं करना। इतना भी ना को, जब मैं चीज़ बनाती हूँ तो मैं अच्छी बनाती हूँ। बनाती अच्छी हैं, ये बात नहीं है। इनके हैंड का टेस्ट भी बहुत अच्छा है बट इनकी मिन्नतें बहुत करनी पड़ती हैं। तो अच्छी बात है ना। रिक्वेस्ट करती हूँ मैं खास तौर पे, आयमा को तो फिर भी मान लेती हूँ, मेरी तो हरगिज़ नहीं मैं कहती हूँ मानती। तो ऐसे ही है, मेरे घर में वैल्यू ही नहीं है, क्या करें बस। वैल्यू की बात नहीं, आप खुद बहुत बड़ी सारी हो माशाल्लाह, तो आपको चाहिए कि आप खुद भी चीज़ बनाओ। मैं छोटी हूँ। आप बताओ कैसे बने हैं। इसकी फरमाइश में बने तो अब ये बताएगा। सही बने, आपकी ने सही बनाए, मज़े के बने हैं, अच्छे बने हैं ना। चलें जी गाइस, यहाँ पे हमारे चिकन वेजी बन भी बन गए थे और पिज़्ज़ा भी मैंने बना लिया। आज मैंने वेजिटेबल एंड चिकन पिज़्ज़ा बनाया था। रोज़ टिक्के वाले, फजीता ये वाले तो हम खाते ही रहते हैं, लेकिन चिकन वेजिटेबल पिज़्ज़ा आज मैंने बनाया था फर्स्ट टाइम। अच्छा लग रहा है, खाने में भी अच्छा है। एंड आई होप आप लोगों को हमारी आज की रेसिपी एंड व्लॉग अच्छा लगा तो जल्दी लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट्स एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन। डोंट फॉरगेट टू वॉच माय व्लॉग, ओके। एंड इंशाल्लाह हम कल मिलेंगे एक नई व्लॉग के साथ, एक नई रेसिपी के साथ। तब तक बाय बाय।